जब ये वॉशिंग मशीन हमारे पास आया तो ऐसे लग रहा था कि ये बहुत बढ़िया जगह पे रखा होगा, पर जब हमने इसको खोला तो इसमें पेड़ पौधे के पत्ते नज़र आ रहे थे। दूसरी बात कि ऐसा लग रहा था कि चूहे ने इस वायरिंग के जगह पर पूरा अपना घोंसला बना रखा था, मतलब कि कुछ खरपतवार, रुई वगैरह, कुछ ऐसे गंदगी वगैरह जमा कर रखा था। और एक बात, अगर मेरी वीडियो चैनल फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फॉलो कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। जिनके पास एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, गीजर, आर और डी फ्रीज़र है, उनके पास ज़रूर ये वीडियो शेयर कीजिएगा ताकि हम उनका अच्छे से अच्छे तरीके से उनके यंत्रों को हम सही कर पाएँ। चैनल को सब्सक्राइब करते रहिएगा। इसमें प्रॉब्लम ये था कि चूहा ने इस वायरिंग को बहुत ही बढ़िया तरीके से काटा था। अब हम इस वायरिंग को ढूंढ कर सही कर रहे हैं। आप सोच रहे हो कि इस वायरिंग को ढूंढ क्यों रहे हैं, सही क्यों, नया क्यों नहीं डाल रहे हैं। तो नया डालने में कस्टमर को थोड़ा सा महंगा लग रहा था, इसीलिए उन्होंने कहा कि इसी को रिपेयर कर दीजिए बढ़िया से ताकि कम पैसे में अच्छा चले। मैंने कहा चलिए बिल्कुल वैसा ही करते हैं, आपका भी जेब ज़्यादा ना कटे और काम भी हो जाए। तो हमने इसी वायरिंग को सही कर दिया है। कस्टमर का भी थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह मैं वीडियो डालता रहता हूँ। बस इसमें वायरिंग की प्रॉब्लम थी और थोड़ा जाम चल रहा था। किसी प्रकार का सवाल हो तो चैनल के कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।